क्या आप जानते हो कि वॉम्बैट दुनिया का इकलौता एनिमल है जो क्यूब शेप का पॉटी करता है? इसका रीजन ये है कि वॉम्बैट की इंटेस्टाइन एक जैसी गोल नहीं होती, बल्कि उसमें अलग-अलग प्रेशर पॉइंट्स होते हैं। इसी वजह से उसका वेस्ट नेचुरली क्यूब शेप में बन जाता है। इसका फायदा ये है कि पॉटी लुढ़क कर गिरती नहीं और जगह पर टिक कर रहती है। नेचर का ये डिजाइन सच में माइंड ब्लोइंग है। ऐसे और मजेदार फैक्ट्स के लिए अभी लाइक और सब्सक्राइब कर लो।